morning everyone, I am Anukriti Chauhan and I welcome you all on this platform of Samyak Civil Services. So in this class, guys, we are going to continue with our series of districts at a glance with the Jaipur series. Right, so Jaipur district ke baare mein hum log discussion karne wale hain. So but I would like to request you over here is please subscribe to Samyak Civil Services YouTube channel so that you will be getting the further updates of whatever our plan is regarding your upcoming examination. So a very good morning Bijendraji, a very good morning Surya. Yes, let's begin our session without wasting much time. First of all guys, agar aap logo ke kuch bhi queries hai regarding aapka previous kuch classes, previous districts at a glance, so you can just mention them in the comment section. I would be addressing them. And yes, RJ14 is the code for the RTO code for Jaipur, and RJ45 is also the RTO code for the Jaipur. So let's begin. We have already seen the historical aspect, right? मैंने आप लोगों को historical aspect, historical consideration पहले ही बता दिया है, right? विकास जी, 8:30 वाला क्लास हमारा ओवर हो चुका है. जो पूरा इकोनॉमिक रिव्यू था आपका, वो इकोनॉमिक रिव्यू हमने पूरा स्टार्ट और पूरा खत्म करवा दिया है. तो अभी जो हम डिस्कशन करेंगे वो क्या करेंगे, हम लोग अब सिर्फ इकोनॉमिक रिव्यू के क्वेश्चंस बचे हैं. प्रॉबेबली मंडे या ट्यूसडे को हम वो क्लासेस ले लेंगे, राइट? चलिए, ओके. हाँ जी, ओके. सो लेट्स जस्ट कंटिन्यू विद आवर सेशन गाइस. अगर हम बात करें, वी हैव ऑलरेडी सीन द हिस्टोरिकल एस्पेक्ट ऑफ जयपुर, राइट? वी हैव ऑलरेडी सीन, ओके ओके. हर्षिता गुड मॉर्निंग, पेशल गुड मॉर्निंग, सवाई सिंह जी गुड मॉर्निंग. चलो पहले सबको गुड मॉर्निंग कर लेते हैं. अब बताइए, चैट पर बातें कर रहे थे. ठीक है, सबको गुड मॉर्निंग है जितने भी लर्नर्स क्लास देख रहे हैं. अब लड़ाई झगड़ा छोड़ो, जयपुर पे आ जाओ, बिकॉज जयपुर बहुत लेंदी है. उम्मीद करती हूँ आज खत्म हो जाएगा. अगर आज खत्म नहीं होता है तो फिर एक और क्लास लगेगी, ठीक है? सो जस्ट वेट फॉर इट. वी नीड टू जस्ट कवर दिस अप इन अ वेरी सिस्टमैटिक मैनर अगेन, लाइक वी हैव डन ऑल दी अदर डिस्ट्रिक्ट. गुलाबी नगरी, यस, द पिंक सिटी, द पिंक सिटी वी वर टॉकिंग अबाउट, एंड वी हैव सीन द हिस्टोरिकल एस्पेक्ट ऑफ इट, the art and cultural aspect of it, and along with the art and cultural aspect we have seen some fairs and festivals associated with the Jaipur district. Now let's just give this a quick recap and then we will be coming back to what this portion is remaining, the geographical aspect, the political aspect, the economic aspect, then some facts, right? Facts bhi bahut sare hain Jaipur ke, bahut sare facts hai Jaipur ke, right? Okay, so let's move ahead with the history of Jaipur. Can anyone in the comment section tell me what is this history of Jaipur associated with? We have already seen the history of Jaipur. Who all are associated with the history of Jaipur? Can anyone tell me in the comment section? Jayanagar, very nice. देखो आप कोशिश करते हैं इसे एक blank slide पे term by term तो नहीं पढ़ते हैं, page by page, but एक glimpse मैं आपको दे देती हूँ कि हमने historical perspective में क्या क्या पढ़ा है, right? चलो बताओ. Yes, okay. So, सवाई जयसिंह जी का रेफरेंस ले लेते हैं हम. यहां मैं लिख देती हूँ सवाई जयसिंह जी, एब्सोल्युटली राइट, सवाई जयसिंह जी का रेफरेंस ले लेते हैं हम. टाइम पीरियड कैन बी 1727 AD, टाइम पीरियड कैन बी 1727 AD, यस, एंड वी कैन रेफर टू दिस टाइम पीरियड एज जयनगर. यस, इसे जयनगर कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं मैम, कि सवाई सिंह जी ने, जय सिंह जी ने अपने ही नाम पे जयनगर रखा था इस रीजन का नाम. एब्सोल्युटली ट्रू, बिल्कुल सही. लेकिन हर्षिता का एक रेफरेंस आया है मैम विद द काकिल देव. सो व्हाई इज दिस काकिल देव इंपॉर्टेंट? कैन एनीवन इन द कमेंट सेक्शन टेल मी? राम सिंह जी ने पिंक पेंट करवाया था, ठीक है हर्षिता, बट हम स्टेप बाय स्टेप रहेंगे. सबसे पहले जो चीज आती है विद द हिस्ट्री ऑफ जयपुर इज दूल्हे राय. Why was दूल्हे राय important? Can anyone tell me दूल्हे राय? Because he conquered the area of Amer region from the Bhats and Minas of Amer. Amer को बिल्कुल capital जो बनाया था वो ककिल देव जी ने बनाया था, absolutely true. दूल्हे राय जी ने आमेर का, अगर हम बात करें, इसको जीता था, कॉन्कर किया था. किससे कॉन्कर किया था? फ्रॉम भट्स एंड मीनाज ऑफ आमेर एंड जयपुर रीजन, राइट?
एग्जैक्टली बिल्कुल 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 एग्जैक्टली किंग एडवर्ड केम टू जयपुर दैट्स व्हाई पिंक पेंट वॉज डन बाय राम सिंह जी फाउंडर ऑफ द कछावा डायनेस्टी एब्सोल्युटली ट्रू देन कम्स काकिल देव देन कम्स काकिल देव काकिल देव एसोसिएटेड विद वॉट मेकिंग आमेर द कैपिटल मेकिंग आमेर द कैपिटल रीजन राइट क्लियर इतना बिल्कुल मेकिंग आमेर द कैपिटल रीजन एब्सोल्यूटली ट्रू सवाई जय सिंह जी का टाइम अगर हम देखें तो इन्होंने जब जयपुर का निर्माण करवाया व्हेन ही स्टार्टेड द वर्क ऑफ एस्टैब्लिशमेंट ऑफ जयपुर तो हमने देखा कि आर्किटेक्ट ऑफ जयपुर वॉज विद्याधर भट्टाचार्य एंड द बिल्डर वॉज बिल्डर मिर्जा इस्माइल वॉज द बिल्डर बिल्कुल सही मिर्जा इस्माइल राइट एग्जैक्टली सो दिस इज द बेसिक रेफरेंस दैट वी कैन कंसिडर हिस्टोरिकल रेफरेंस की किसी भी बच्चे को इतना तो पता होना ही चाहिए इफ यू आर स्टडिंग अबाउट जयपुर ही और शी मस्ट नो दैट जयपुर इज द फर्स्ट प्लान्ड सिटी जिसके अंदर एब्सोल्यूटली हर एक चीज बहुत करेक्ट है 90 डिग्री पे आपके जितने भी चौराहे हैं आपके जो भी कट्स हैं वो सब 90 डिग्री पे फॉर्म हो रहे हैं राइट सो एनीवन स्टार्टिंग विद द जयपुर डिस्ट्रिक्ट रेफरिंग द रीजन ऑफ जयपुर शुड नो व्हाई इज दिस इंपॉर्टेंट दिस इज द हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव व्हिच वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस क्लासेस राइट सो लेट्स जस्ट अंडरस्टैंड दिस अगर किसी बच्चे ने क्लास अटेंड नहीं की होगी प्रीवियस वाली तो उनके लिए हेल्पफुल होगा अदरवाइज एक क्विक रिवीजन तो आप लोगों का भी हो ही जाएगा वी हैव सीन द नेबरिंग रीजन्स राइट दी हमने नेबरिंग स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट देखिए राइट देखिए बिल्कुल आएगा पेशल ढूंढाड़ स्कूल के बारे में ही बात करेंगे जयपुर वॉल सिटी को जुलाई 2019 में यूनेस्को का अवार्ड दिया गया था वो भी बात करेंगे अभी बिल्कुल करेक्ट हाँ हर्षिता रेफरेंसेस 2019 के हैं जो डिक्लेरेशन है अवार्ड जो दिया गया था सेलेक्ट उसको 2019 में कर लिया था अवार्ड जब दिया गया था दैट वॉज 5 फरवरी ठीक है चलो अभी हम ये भी देखेंगे कि फोर्थ फेज ऑफ इंटीग्रेशन कैसे कनेक्टेड था कल वैसे इन द प्रीवियस क्लासेस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द फोर्थ फेज ऑफ इंटीग्रेशन विद रेफरेंस टू द राजस्थान नाउ लेट्स जस्ट डिस्कस दैट इन अ वेरी डिफरेंशिएटेड मैनर सो वी हैव सीन द जयपुर रीजन इट्स शेप कंपेयर्ड विद द श्रीलंका क्या बताया था एक पॉइंट मैंने इट इज कंपेयर्ड विद द श्रीलंका एज अ कंट्री विद व्हेन वी रेफर टू द शेप राइट चलिए बाकी आपने देख लिया था नागौर सीकर अलवर दौसा सवाई माधोपुर टोंक एंड अजमेर वर द डिस्ट्रिक्ट इट वॉज लाइक शेयरिंग बॉर्डर्स विथ राइट चलो नेक्स्ट व्हाट वी हैव इज द किलोमीटर्स एरिया एरिया इन किलोमीटर्स पॉपुलेशन डिविजनल हेडक्वार्टर्स अगेन जयपुर ओनली पिंक सिटी भी कहा जाता है इसे अगर हम बात करें एंशियंट राज जयपुर की एंशियंट जयपुर की कैपिटल क्या हुआ करती थी देन दैट वॉज आमेर एंड विच डायनेस्टी रूल्ड ओवर आमेर कछावा डायनेस्टी रूल्ड ओवर दी आमेर रीजन इज दिस क्लियर वैसे क्या रेफर माना जाता है जयपुर का जो एरिया था हाइएस्ट डेंसिटी इन राजस्थान बिल्कुल सही है जयपुर का जो रीजन था वेन इट वॉज टेकन इन टू कंसिडरेशन इट वॉज सीन वॉट वॉज सीन कि आपका देखा गया था इसका रेफरेंसेज जो है वो मीनास से थे मीनाओं से थे किससे थे जयपुर के जो आपके रेफरेंसेस आते हैं जयपुर वॉज रेफर्ड एज द रीजन फॉर मीनाज यहाँ पे सबसे ज्यादा आपकी मीनाज रहा करते थे ठीक है देन द राजपूत्स कॉन्कर्ड दिस रीजन ठीक है मीनाओं को हराकर जब दूल्हे राय जी ने मीनाओं को हराया
उसके बाद में राजपूत का एस्टैब्लिशमेंट हमें देखने को मिला. बिफोर दैट वी हैव नॉट सीन द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ राजपूत इन दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ जयपुर, राइट? ये जो ढूंढाड़ रीजन कहा जाता था, द ढूंढाड़ी लैंग्वेज दैट हैज बीन इन लाइक इन स्पोकन और इन जनरल विद स्पेसिफिक टू राजस्थान विद रिस्पेक्टिव टू जयपुर रीजन दैट बिलोंग्ड टू द मीनास. ठीक है, तो ये भी एक याद रखना. ये कई बार एक बार स्टेटमेंट फॉर्मेट में आ जाते हैं क्वेश्चंस, उनमें कंफ्यूज कर देता है दैट जयपुर ओरिजिनली बिलोंग टू विच ऑफ द फॉलोइंग. सो इट बिलोंग टू द मीनास नॉट द राजपूत्स. ऑल्दो राजस्थान ऑल द डिस्ट्रिक्ट्स वर द प्रिंसली स्टेट्स, बट स्टिल दिस स्पेसिफिक रीजन ऑफ जयपुर बिलोंग टू द राजपूत्स. एज वी हैव सीन इन द बांसवाड़ा रीजन, द डूंगरपुर रीजन, दे बिलोंग टू सम ऑफ द ट्राइबल एरियाज. इन द सेम वे जयपुर बिलोंग टू द मीनास. ठीक है, चलो. सो मूविंग अहेड, आमेर को कैपिटल बनाया गया था, ये हमें पता होना चाहिए. द प्रिंसली स्टेट ऑफ जयपुर हैड आमेर एज इट्स कैपिटल. नेक्स्ट वी हैव इट्स वाज फेमस फॉर इट्स आर्किटेक्चर, रिच आर्किटेक्चर विच वी कैन सी टुडे टू. आज भी इफ यू वुड लाइक टू सी दिस आर्किटेक्चर रेफरेंस गाइज, इस स्टेटमेंट को अगर मेंस में पूछा जाता है कि जयपुर का आर्किटेक्चर पहले तो इंपॉर्टेंट माना ही जाता था. द जयपुर आर्किटेक्चर, द जयपुर डिस्ट्रिक्ट्स आर्किटेक्चर was very prominent or very important with reference to the ancient era. But today also, if we have a look at it, it is considered to be one of the famous architecture or tourist site. Right? What is the question reference over here? Ek baar dobara se sunne ki koshish karna. I am saying ki if we talk about taking in consideration the region of Jaipur district, the region of Jaipur district, the ancient, if we talk about the ancient era, claims Jaipur to be one of the prominent site for art and architecture and this we can witness today too. Taking in consideration the region of Jaipur district, the ancient era claims Jaipur to be one of the prominent site for art and architecture and this we can witness today too. Explain or comment. ठीक है, अब अगर ये क्वेश्चन सपोज मैं आप लोगों को दे देती हूँ मेंस के आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, तो क्या एप्रोप्रिएट आंसर इसका होना चाहिए? कैन एनीवन एक्सप्लेन मी इन द कमेंट सेक्शन विद रेफरेंस टू द करंट अफेयर्स. ये करंट का क्वेश्चन है. क्यों? वी कैन विटनेस इट टुडे टू पूछ लिया मैंने आज में, राइट? सो यू कैन जस्ट एक्सप्लेन दिस विद रेफरेंस टू टुडेज कॉन्टेक्स्ट, करंट अफेयर्स कॉन्टेक्स्ट. एब्सोल्युटली हर्षिता का एक पॉइंट आया है, अगर मैं आंसर की बात करूं तो इसमें आपको इंक्लूजन्स क्या क्या रखने हैं. हर्षिता का आया है, मैम टूरिज्म सर्किट हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, स्पेसिफाइंग द कृष्णा सर्किट. हर्षिता ने कृष्णा सर्किट को रेफर किया है. मैं कहूंगी कि पूरा टूरिज्म सर्किट एक्सप्लेन करना, राइट? अलोंग विद द टूरिज्म सर्किट वन मोर थिंग इज एसोसिएटेड विद द टूरिज्म. व्हाट? दैट इज द गोल्डन ट्रायंगल. यस, देन वी कैन रेफर टू यूनेस्को हेरिटेज साइट. राइट, व्हाट एल्स? इसके अलावा हम क्या रेफर कर सकते हैं? विद रिस्पेक्ट टू, देखो एक बार क्वेश्चन पढ़ो एंड जस्ट टेल मी कि आपके इसके क्या प्रोमिनेंट पॉइंट्स हैं जो हम अभी इसमें ऐड कर सकते हैं. फटाफट से बताओ जरा कमेंट करके, जल्दी से इन द कमेंट सेक्शन. आई वुड लाइक टू नो
कि क्या क्या पॉइंट्स हैं जो हम इसके रेफर कर सकते हैं. ओके, सुरेंद्र का एक पॉइंट और अच्छा आ गया है, एसोसिएटिंग विद दी, क्या है, एसोसिएटिंग विद दी, नाइस. ओके, एग्जैक्टली, जीआई टैग्स का रेफरेंस सही है, जीआई टैग्स का रेफरेंस बिल्कुल सही है सुरेंद्र का. और बताओ और क्या पॉइंट्स आ सकते हैं. मैं कह रही हूं 50 मार्क्स में आपको इसको कमेंट करना है, 50 मार्क्स में कमेंट करना है. जीआई टैग्स हम एक रेफर कर देंगे, करंट एसोसिएटेड, यस, बगरू प्रिंट, सांगानेरी प्रिंट, ब्लू पॉटरी, कल्चर एस्पेक्ट से, यस, एंड कथक, कथक घराना फॉर जयपुर बीइंग द ओल्डेस्ट एंड वेरी प्रोमिनेंट फॉर टुडे टू. कौन बताएगा ये रेफरेंस दैट द कथक घराना फॉर द रिच कल्चर ऑफ ऑल ओवर द इंडिया, द जयपुर घराना इज द ओल्डेस्ट वन एंड द मोस्ट प्रोमिनेंट वन, राइट. साबरी ब्रदर्स का रेफरेंस दे सकते हो, बिल्कुल जयपुर से बिलोंग करते थे. घूमर का रेफरेंस दे सकते हो, बट इसमें तो जैसे चार पांच ये पॉइंट्स मेजर हो गए, इसके अलावा जो एडिशंस होंगे वो अपने अपने होंगे. ये मैंडेट्स हैं, ये पांच पॉइंट्स जो मैंने लिखे हैं, दे आर दी मैंडेटरी पॉइंट्स विद रेफरेंस टू दी आर्ट एंड कल्चर पर्सपेक्टिव. तो ये मीन्स का आंसर क्लियर हुआ. चलो अब एक चीज और बता देती हूँ, लाइक दिस वी आर डिस्कसिंग, कि अभी जैसे हमने यहाँ पे क्वेश्चंस करे, एक क्वेश्चन आपने सॉल्व किया, इन द सेम वे व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज फ्रॉम मंडे 11th अप्रैल से आपका जो बैच स्टार्ट हो रहा है फॉर दी लाइक इफ यू गिव द रेफरेंस ऑफ हिस्ट्री इन इंग्लिश मीडियम, वी आर स्टार्टिंग विद दैट कोर्स ऑफ. तो उसके अंदर हम क्या देखेंगे, एप्लीकेशन बेस्ड कोर्स होगा और हम हर टॉपिक के बाद में इस तरह के क्वेश्चंस देंगे, ठीक है, एसोसिएटिंग विद 50 मार्क्स, विद 10 मार्क्स, विद 100 मार्क्स, मतलब 2 नंबर, 5 नंबर, 10 नंबर, हम यहाँ पे रेफरेंसेस देंगे. और प्रीलिम्स में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, वी आर गोइंग टू डिस्कस देम टू. तो राजस्थान हिस्ट्री पूरा हम कॉम्प्रिहेंसिव वे में कंप्लीट करेंगे. ओके, चलिए कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट गाइस, वी हैव सीन दैट दुल्हे राय जी वॉज कंसिडर्ड एज द आदि पुरुष ऑफ द कछावा डायनेस्टी, ककिल देव फॉर द डिसेंडेंट ऑफ द दुल्हे राय, एंड देन वी हैव सीन दैट ही डिफीटेड द मीनास एंड द भट्स एंड मेड आमेर द कैपिटल रीजन, राइट. Again, we have seen that this was built on the mesas of maps, right? Then we have seen the Jagannath Pondrik Ratnakar, who was considered as the foundation stone, who laid the foundation stone for the Jaipur district. Savai Jai Singh's reference is given with November 18, 1727, that he founded Jaipur with the name of Jayanagar. Then it was seen Vidyadhar Bhattacharya being the architect. Jaipur was included in the Rajasthan. जयपुर को राजस्थान के अंदर अगर हम बात करें, इट वॉज इंक्लूडेड इन दी फोर्थ फेज ऑफ इंटीग्रेशन दैट टुक प्लेस ऑन 30th of March 1949, ठीक है, यहाँ रेफरेंसेस देख लेना एक बार के लिए. 30th March 1949 का रेफरेंस यहाँ पे दिया गया है विद राजस्थान इंटीग्रेशन एंड जयपुर बीइंग अ पार्ट ऑफ इट. कीप दिस थिंग इन माइंड, आई एम रिपीटिंग दिस सेंटेंस, हर क्लास में रिपीट कर रही हूं. इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान से क्वेश्चन आता है, बच्चा अक्सर उस टॉपिक को स्किप करता है ये सोचकर कि ये बहुत इजी टॉपिक है, बट इन मेनी ऑफ द क्लासेस दिस क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड, क्वेश्चन इन मेनी ऑफ द एग्जामिनेशन द क्वेश्चन हैव बीन आस्क्ड फ्रॉम दैट टॉपिक, एंड दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक विद कंसिडरेशन टू क्वेश्चन फॉर्मेशन एंड एनी ऑफ द कंसेप्चुअलाइजेशन. यू शुड नो विच ऑल रीजन वर इंक्लूडेड इन द फर्स्ट फेज. यूजुअली आपको इसी में कंफ्यूजन होता है कि आपका फर्स्ट फेज में कौन से थे, सेकंड फेज में कौन से थे. सो नाउ व्हाट वी हैव टू कीप इन माइंड, वी हैव टू कीप दैट इन माइंड. कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, वी कैन सी दैट इट वाज एस्टैब्लिश्ड बाय जयसिंह जी, एंड देन वी हैव सीन दैट मुगल एम्पायर का किस तरह से यहाँ पे डिक्लाइन हुआ था और ब्रिटिश सुप्रीमेसी 1818 के अराउंड यहाँ पे एस्टैब्लिश हुई थी, राइट. नेक्स्ट वी हैव सीन दैट इंडिपेंडेंस के आसपास की अगर हम बात करें तो फाइव गेट्स, पांच आपके गेट्स का रेफरेंस राजस्थान के जयपुर से दिया गया है. यू नीड टू कीप दैट इन माइंड. देन वी कैन सी विद्याधर्स रेफरेंस, विद्याधर भट्टाचार्य जीज रेफरेंस, एंड देन वी हैव ऑब्जर्व द आर्ट एंड कल्चर ऑफ जयपुर. विद द रेफरेंस टू आर्ट एंड कल्चर ऑफ जयपुर, वी हैव सीन द राजस्थानी ट्रेडिशन दैट इज हैज. फिर हम ये देख सकते हैं दिस वॉज द सेकेंड लार्जेस्ट स्टेट ऑफ राजस्थान इफ वी टॉक अबाउट द पेंटिंग. अगर हम इस घराने की बात करें तो प्रोमिनेंट हमने देखा था कि यहाँ की पेंटिंग्स बहुत फेमस थी,
देखो मैं बताती हूँ फन फैक्ट, 5 गेट्स का रेफरेंस दिया गया है आपकी बुक्स में, ठीक है, वो उसमें पोल्स आपके सारे इंक्लूडेड नहीं हैं, लेकिन जब हम पोल्स की बात करते हैं, पोल और गेट जब दोनों मिलाते हो जिसमें सूरज पोल, चांद पोल, गंगा पोल सब आ जाएगा, तो वो 7 है, ठीक है, आया समझ में, आया फन फैक्ट समझ में, 7। और बाकी जो इनिशियल आपके जयपुर की बात की गई है, जब वो बसावट हुई थी जयपुर की, तो वो ये माना जाता है कि वो 5 गेट में बसावट देखी गई थी, राइट। चलिए कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, नंबर ऑफ पीपल हु बिलीव इन हिंदुइज्म एंड जैनिज्म आर द हाईएस्ट एंड देयर आर अ गुड नंबर ऑफ फॉलोअर्स ऑफ सिख एंड इस्लाम रीजंस, देयर आर वेरी फ्यू फॉलोअर्स ऑफ क्रिश्चियनिटी एंड ज़ोरास्ट्रियन ओवर हियर। वी कैन सी दैट इन जयपुर, इफ वी टॉक अबाउट, अगर आप जयपुर में कल्चर की बात करेंगे, ठीक है, जयपुर में अगर हम कल्चर के रेफरेंसेस की बात करेंगे, कल्चरल पर्सपेक्टिव की अगर हम बात करेंगे, देन वी कैन स्लाइटली ऑब्जर्व दैट देयर आर पीपल बिलोंगिंग टू द जैन कम्युनिटीज, द हिंदू कम्युनिटीज, द सिख एंड द इस्लाम कम्युनिटीज, ऑल्दो क्रिश्चियनिटी एंड ज़ोरास्ट्रियन इज ऑल्सो, ज़ोरास्ट्रियनिज्म इज फॉलोड इन जयपुर, बट वेरी लीस्ट इन नंबर। चर्चेज वगैरह हैं राजस्थान के जयपुर में, आपके जो है एरियाज भी इस्टेब्लिश्ड हैं, बट जयपुर में अगर हम देखें तो क्रिश्चियंस का जो नंबर है, काउंट है, वो कम है, आपके ज़ोरास्ट्रियनिज्म फॉलो करने वालों का काउंट थोड़ा कम है विद रिस्पेक्ट टू द इस्लामिक पीपल, द सिक्स पीपल, द हिंदूज एंड द जैनीज दैट दिस पर्टिकुलर रीजन हैज, ठीक है। वैसे जयपुर में कहा जाता है सबसे जो मारवाड़ी लोग हैं वो आपके जयपुर रीजन के आसपास, जयपुर में सिटी में सबसे ज़्यादा मारवाड़ीज रिसाइड करते हैं, मारवाड़ी बिजनेसमैन जिसे हम कहते हैं, दे रिसाइड इन द जयपुर रीजन, कंसिडरिंग दोज आर द पार्ट ऑफ द जैन फैमिलीज एंड द बनिया फैमिलीज, ठीक है, द अग्रवाल, द गुप्ताज, द महेश्वरीज बिलोंगिंग टू दोज कम्युनिटीज एंड द जैन कम्युनिटीज, उनसे बिलोंग करते हुए लोग हैं, राइट, यस। So moving ahead, now we have the temples of Jaipur. So we have already discussed some of the temples associated with the Jaipur. Now let's understand them in a very detailed format. ठीक है, कुछ कुछ ideas हमें हमेशा हैं. We have already seen बहुत Jain temples हैं. Jain temples काफी सारे हैं Jaipur के अंदर. आपके Jain temples काफी हैं. Even if we talk about the Rajasthan only, Rajasthan में Jainism का मतलब जो अगर हम देखेंगे establishment काफी हद तक अच्छे से दे रखा है. So now let's understand the temples in a better manner. Then we will shift towards the geographical aspect, right? चलिए सबसे पहले टेम्पल कौन सा आता है, लेट्स हैव अ लुक, जमवाई माता। तो देखिए एक बार जमवाई माता के बारे में फटाफट से, किसकी कुल देवी है ये, जल्दी जल्दी, यस हाँ जी दिनेश जी बताइए, हाँ जी जी बिल्कुल मनीष जी, वो भी मारवाड़ी है। चलो तो जम्बाई माता का रेफरेंस दिया जाता है, सबसे पहले इनका लोकेशन देखते हैं, दैट इज रामगढ़। कहाँ है जम्बाई माता का मंदिर, जम्बा रामगढ़ कहा जाता है इस पर्टिकुलर रीजन को, क्या कहा जाता है, जम्बा रामगढ़, राइट, दैट इज इन दी जयपुर। अन्नपूर्णा भी इन्हें कहा जाता है, अन्नपूर्णा भी इन्हें कहा जाता है। वन थिंग दैट यू नीड टू कीप इन माइंड, दिस इज द कुल देवी, शी इज द कुल देवी ऑफ द कछावा डायनेस्टी ऑफ जयपुर, नॉट कछावाज ऑफ अजमेर, कछावाओं की ये है वो कुल देवी है, ठीक है। स्पेसिफिकली जयपुर भी हम यहां मेंशन नहीं करेंगे, आई वुड से कि अगर हम इसका बात करें तो ये कछावाओं की ही पूरी जो है, शी जस्ट रेफर्स टू द कछावाओं की, पूरे कछावाओं की कुलदेवी रेफर की जाती है। अगर हम बात करें स्पेसिफिक विद स्पेसिफिक टू द आमेर के कछावा, देन इट इज शिला देवी, राइट, यस, वेरी नाइस सूर्या। देर इज अ स्टैच्यू ऑफ अ काउ एंड अ काफ नियर द आइडल ऑफ दिस मदर, तो इन्हीं के पास में अगर हम आप देखेंगे इनकी जो मूर्ति है, उस मूर्ति के पास में एक गाय और एक बछड़े का भी आपका जो है मूर्ति साथ में ही है, तो ये बहुत ही ज्यादा प्रोमिनेंट इनकी मान्यता है। और मीनाओं का भी रेफरेंस आपके जमवाई माता से देखा जाता है, वो भी पूछते हैं इन्हें, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं नकटी माता। नकटी माता भी वेरी प्रोमिनेंट प्लेस है जयपुर का, बहुत ही ज्यादा प्रोमिनेंट प्लेस, बिल्कुल दूल्हे राय जी ने स्थापित किया था, ठीक है, हाँ जी ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। अभी नकटी माता का मंदिर बताइए फटाफट फटाफट से,
There is a Pratihar period temple in the Jai Bhavanipura region of Jaipur. Jaipur ke paas mein Jai Bhavanipura region hai. In that particular region we have this Nakti Mata's temple. Now with reference to Nakti Mata's original name was Durga Mata, and the nose of the idol of this mother was cut off by the thieves, right? Hence it was called Nakti Mata, the symbol of Durga Mata, Trishul and Sword. अभी एक चीज हमें याद करनी है, क्या याद करनी है, इसमें दुर्गा माता का रेफरेंस आपका दिया जाता है, नौ दुर्गा, नव दुर्गे, दुर्गा टेम्पल, दुर्गे माँ, दैट रेफरेंस इज गिवन ओवर इफ दिस लाइक दिस प्रोमिनेंट प्लेस नक्ती माता टेम्पल. और हमेशा हम देखते हैं, जैसे अगर आपको पता हो विद रेफरेंस टू द रामायण, दैट व्हेन वी स्टडी रामायण तो हम क्या बोलते हैं, वो सून पंखा की जब नाक कटती है तो उसे ये कहते हैं ना, नक्ती हो जाती है वो, ठीक है, तो नाक कट जाती है, दैट इज बींग रेफर्ड टू इन शॉर्ट फॉर्म नक्ती माता. इनकी जो नाक है वो कटी हुई है by the thieves, which was a evil practice, evil incident done by them, उसी के रेफरेंस पे से नक्ती माता का नाम दिया गया है, that is in the जय भवानीपुरा region of जयपुर. Is that clear? जमवा रामगढ़, जमवाई माता और नक्ती माता टेम्पल क्लियर हुआ? कभी भूलोगे या नहीं भूलोगे बताइए? बिल्कुल, exactly fun fact, clear है, clear हो गया ये दो places, temples, tips पे याद रहेंगे या कोई confusion रहेगा? Okay. Moving ahead, if we talk about next, we have Jwala Mata. Jwala Mata is also associated with the region of Jaipur, Jobner. Kuldevis of the Khangarot Rajputs. A fair is held in the Navratra. Kiski baat ho rahi hai yahan pe? Jwala Mata. So the Khangarots, Khangarots bhi ek Rajput hote hain. To Khangarot jo Rajput hote hain, unki Kuldevi hai aapki Jwala Mata. Jwala Mata kahan par hai? Bataiye zara. ज्वाला माता का टेम्पल कहाँ है? जोबनेर में है, ठीक है. अब मेरे को पता है ये चीज हमेशा कंफ्यूज करेगी आपको कि मैम ये जमवाई माता कहाँ है, ज्वाला माता कहाँ है, जीण माता कहाँ है ना. तो इसके लिए भी एक ट्रिक है, छोटी सी फॉर्म जिससे मुझे याद रहते हैं, वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी, राइट? ओके, देन वी हैव दी महामाई माता. शी इज दी लोक देवी ऑफ रेणवाल, रेणवाल फागी. एक पर्टिकुलर रीजन है आपका, सांगानेर है, जयपुर का सांगानेर, उससे थोड़ा सा आगे चल के आता है ये रेणवाल फाकी. इस रीजन को नाम दिया जाता है, मुआना मंडी, सांगानेर, इससे थोड़ा सा आगे की तरफ है ये, राइट? तो वहां पे महामाई माता का मंदिर है, वो रेणवाल में जो रहते हैं लोग, और रेणवाल वहां जो रहने वाले हैं वो अपना सरनेम एज रेणवाल यूज करते हैं, उनकी लोक देवी है. कौन है ये? लोक देवी है, राइट? नेक्स्ट, इतना क्लियर हुआ? चलो नेक्स्ट देखते हैं, शाकंभरी माता. शाकंभरी माता, कितने लोगों को कंफ्यूजन है कि ये उदयपुर वाटी में भी है और यहां पर भी है. उदयपुर वाटी सीकर वाला और ये आपका जयपुर सामर वाला रेफरेंस दिया जा रहा है यहां पे. यस, फागी, क्लियर है? ओके, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. यस, सांभर के चौहानों की ईष्ट देवी. ओके, द फैमिली डाइटी ऑफ द चौहान्स ऑफ सांभर. दिस टेम्पल वॉज बिल्ट बाय वासुदेव चौहान. अफेयर इज हेल्ड हियर ऑन द भाद्रपद शुक्ल अष्टमी. चौहान्स when they were fighting for their rights, ठीक है, जब वो अपने हक के लिए लड़ रहे थे, then in the particular region of सांभर, सांभर लेक जहां से आपका सबसे ज्यादा सॉल्ट निकलता है, उस पर्टिकुलर रीजन में शाकंभरी माता का मंदिर उन्होंने स्टैब्लिश किया, राइट? किसने स्टैब्लिश किया? वासुदेव चौहान का रेफरेंस आपके शाकंभरी टेम्पल से आता है ऑफ सांभर. शाकंभरी उदयपुर वाटी, ये भी चौहानों की कुलदेवी ही रेफर की जाती है. चौहान जो है जीण माता को भी पूछते हैं आराध्य देवी के रेफरेंस में, आपके उदयपुर वाटी शाकंभरी माता को भी पूछते हैं, और सांबर आपकी शाकंभरी माता को भी पूछते हैं, आशापूर्णा पाली को भी पूछते हैं, ठीक है. लेकिन रेफरेंस क्या है यहां पे? जो सांबर के चौहान थे वो आपके शाकंभरी माता को पूछते हैं, राइट?
गेट दिस आइडिया गाइस, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना. द पॉइंट ओवर हियर इज, यस या एग्जैक्टली, लेट्स लर्न लॉजिकली. जो मैं पॉइंट रेफर कर रही हूँ आपको, कुलदेवी का रेफरेंस इट्स विद आशापूर्णा पाली एंड जीन माता, ठीक है, इन दोनों से कुलदेवी का रेफरेंस है. अब सांभर के जो पर्टिकुलर चौहान्स थे, जो सांभर पर्टिकुलर रीजन में रह रहे थे, दे यूज टू वर्शिप शाकंभरी माता. द शेखावटी चौहान, जो शेखावटी रीजन के अंदर चौहान रिसाइड कर रहे थे, दे यूज टू वर्शिप उदयपुर वाटी शाकंभरी माता. एंड द रेस्ट ऑफ द चौहान्स, दे यूज टू वर्शिप द पाली माता, पाली आशापूर्णा माता एंड द जीन माता एसोसिएटेड विद द शेखावटी रीजन. क्लियर है? ईष्ट देवी है ये, ईष्ट देवी या आराध्य देवी हम रेफर कर सकते हैं, कुल देवी हम नहीं कहेंगे, चौहानों की कुल देवी ये नहीं है, ठीक है. चलो, ये ईष्ट देवी है, ये स्पेसिफिकली रेफर कर रही हैं आपके सांभर के चौहानों को. चलो नेक्स्ट देखते हैं शिला माता. आई डोंट थिंक शिला माता इज वेरी लाइक, नाउ यू गाइस हैव एनी कंफ्यूजन विद शिला माता. यस, ओके, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, ओके, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल जी दिनेश जी. जो जहाँ रूल करते हैं वहाँ वर्शिप, इसलिए काली माता का अवतार है, आशापूर्णा माता नाडोल के चौहानों की हैं. हाँ, क्लियर है, ठीक है, ओके. हाँ, देखो फन फैक्ट, ये अपनी अपनी मान्यताएं हैं. आराध्य देवी का रेफरेंस आपके पर्टिकुलर मतलब आराध्य देव से होता है ना, आपके पर्टिकुलर रीजन से होता है, और कुल देवी का रेफरेंस पूरे कुल से होता है, ठीक है. जो पूरे कछावाज है उनकी कुल देवी जमवाय माता है. अगर हम आमेर के कछावाओं की बात करें तो उनकी आराध्य देवी या उनके कुल, उनके वंश की देवी आपकी जो है शिला देवी है. तो ये कंफ्यूजन थोड़ा सा दूर करेंगे ना, क्योंकि जयपुर, मैं वैसे बताऊँ विद स्पेसिफिक टू द रीजन ऑफ राजस्थान, वी हैव अ लॉट ऑफ देवी देवतास. जैके पूजा की बात करेंगे हम, तो यहाँ पे आराध्य, आराधना, पूजा, साधना, ये बहुत सारी मतलब वर्शिप प्लेसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट. रुक रही है पिशन, आई डोंट थिंक मेरे एंड पे, मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई नेटवर्क इशू है, राइट. हाँ जी, राजस्थान के अलावा और कभी भी इतने देवी देवता है क्या? बहुत जगह हैं, बट अभी फन फैक्ट होता क्या है, हम लोगों को राजस्थान के एग्जाम्स देने हैं, तो हमें राजस्थान थोड़ा डिटेल में पढ़ना होता है, तो इसलिए हमें राजस्थान का इतना नॉलेज हो जाता है. एमपी में भी बहुत टेम्पल्स हैं, एमपी में भी खूब है, यूपी में भी खूब है, बट विद रेफरेंस टू व्हाट वी हैव टू स्टडी दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ राजस्थान, तो फॉर अस राजस्थान बिकम्स अ प्रोमिनेंट लाइक टॉपिक, राइट. चलिए मूविंग अहेड, शिला माता. मेरे को नहीं लगता शिला माता में किसी को भी कोई भी कंफ्यूजन है. शिला माता आमेर की है, आमेर जयपुर में लोकेटेड है. अडोरेबल गॉडेस ऑफ द कछावाज ऑफ द आमेर, द आइडल ऑफ दिस माता वॉज ब्रॉट बाय मान सिंह जी फ्रॉम अ प्लेस कॉल्ड जसोर. जसोर इज इन बांग्लादेश टूडे by defeating King Kedar, Raja Kedar of Bengal in 1602. तो Bengal के राजा केदार से जब इनका fight होता है, तब ये वहां से लेकर आते हैं. Bengal में खूब सारी देवी देवता हैं, बिल्कुल prominent है. South side के temple तो याद ही नहीं होते, name typical हैं. नहीं नहीं, याद हो जाते हैं, मैं पढ़ाऊंगी तब याद हो जाएंगे, ठीक है, टेंशन मत लो. आमेर तो क्लियर होगा, ये शिला देवी का टेम्पल. केदार बांग्लादेश, अभी बांग्लादेश में आता है, लेकिन वैसे ये बंगाल रीजन में आता था. नेक्स्ट इज शीतला माता. शीतला माता, पीपल गेट कंफ्यूज बिटवीन शीतला देवी एंड शिला देवी. शीतला अलग है, शिला अलग है. कमिंग टू द शीतला देवी, सैधल माता इज द निकनेम. बासोड़ा महामाई, द प्रोटेक्टर ऑफ चिल्ड्रन, द गॉडेस ऑफ स्मॉल पॉक्स एंड बोदड़ी. शीतला माता's टेम्पल इज इन शील की डूंगरी ऑफ चाकसू जयपुर. We have seen this in mind that measles, smallpox, chickenpox, इन सबको हमें क्योर करना होता है, तो शीतला माता की पूजा करते हैं. ब्रोकन आइडल है, महामाई माता कहते हैं, शील डूंगरी पे लोकेटेड है. यस, एग्जैक्टली, ओके, नाउ इट्स क्लियर. लेट्स लर्न लॉजिकली, आई होप नाउ इट्स क्लियर, शिला माता एंड शीतला माता. चलो, द टेम्पल वॉज बिल्ट बाय महाराजा माधो सिंह जी. द व्हीकल ऑफ दिस मदर इज अ डोंकी, अगर हम बात करें, एंड अ प्रीस्ट पॉटर, कुम्हार. द सिंबल ऑफ द शीतला माता, अगर हम बात करें, कुम्हार जो है यहाँ पे प्रीस्ट की तरह हैं, और यहाँ का व्हीकल इन माता का डोंकी है, ठीक है, जिनकी सवारी है वो डोंकी है. द सिंबल ऑफ शीतला माता इज अर्दन बोल्स और लैम्प्स.
ये कुम्हारों का रेफरेंस यहाँ पे ज्यादा दिया जाता है, एकमात्र खंडित मूर्ति है जिसकी पूजा होती है, एब्सोल्युटली ट्रू, स्मॉल पॉक्स को क्योर करती है, आपका डंकी फेयर घदों का मेला भी शीतला माता के मंदिर में ही भरता है चाकसू में। अच्छा एक चीज बताना, चलो यहां पे चाकसू की बात कर रहे हैं तो चाकसू का एक इंसिडेंस, चाकसू का एक इंसिडेंस बहुत फेमस है, वो इंसिडेंस जयपुर के जयगढ़ फोर्ट से इंपॉर्टेंट है। जयपुर की जयगढ़ फोर्ट है उससे बहुत इंपॉर्टेंट है चाकसू का इंसिडेंस। क्या इंसिडेंस है वो कोई बता सकता है? यस एग्जैक्टली, हां जी एक आंसर तो आ गया है। जयगढ़ फोर्ट का ऐसा कौन सा इंसिडेंस है जो चाकसू से इंपॉर्टेंट है बताइए, तो बता सकते हैं तो जयबान तोप, तोप का रेफरेंस दे रहे हैं, तोप का गोला, बॉम्बार्डिंग, ओके एंड बता दिया बस यही है क्या? यही है बस, ओके अब चले अध्यात्म की ओर। ये आंसर अच्छा है, गोले राय तालाब, जयबान तोप से दागा हुआ गोला चाकसू में गिरा था क्योंकि जयबान तोप की धूप की दूरी 32 किलोमीटर थी। मैम भूल गया हूं, जयबान तोप ही लॉक कर दिया जाए, करेक्ट है। जब जयगढ़ फोर्ट पे एक बहुत बड़ी तोप है, बहुत बड़ी तोप रखी हुई है, अभी भी वो रखी हुई है वहां पे, वो एक ही बार फायर हुई है अभी तक, उसकी टेस्टिंग हो रही थी, वो एक ही बार फायर हुई है अभी तक। जब वो फायर हुई तो वो आमेर जयगढ़ से फायर हुई थी और वो जयगढ़ से फायर होने के बाद उसका गोला जो है वो चाकसू में आके गिरा था, राइट, और वहां पे एक पॉन्ड बन गया था। पढ़ेंगे अभी, जयगढ़ फोर्ट आएगा टूरिस्ट प्लेसेस में तब देखना इसका रेफरेंस, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, राइट। सो कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, कल्की टेम्पल, कल्की टेम्पल इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज द ओनली कल्की टेम्पल इन इंडिया, बिल्डिंग वॉज डन बाय द ईश्वरी सिंह जी, देयर इज अ हॉर्स मेड ऑफ मार्बल विद अ पिट अंडर इट्स हूफ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल देखिए योगेंद्र जी, जयगढ़ इज अ प्रोमिनेंट टूरिस्ट प्लेस है ना, यस, कल्की टेम्पल भी याद रखेंगे, आई गेस दिस इज नियर बड़ी चौपड़, बड़ी चौपड़ के आसपास है कल्की टेम्पल, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ गोलेराव पॉन्ड बिल्कुल सही है, मोती डूंगरी गणेश टेम्पल, गणेश चतुर्थी के ऊपर बहुत बड़ा मेला भरता है, बहुत बड़ा मेला, ठीक है, यस। चूलगिरी टेम्पल जयपुर एसोसिएटेड विद द जैनिज्म, राइट, लक्ष्मी नारायण जी और बिरला मंदिर बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है, द ओनली टेम्पल इन राजस्थान विच इज मेड ऑफ हिंदू मुस्लिम एंड क्रिश्चियन डिजाइन, दिस इज द फर्स्ट एयर कंडीशन टेम्पल इन एशिया, पूरे एशिया में पहला एयर कंडीशन टेम्पल इज द बिरला मंदिर और द बिरला टेम्पल ऑन द लक्ष्मी नारायण जी टेम्पल ऑफ जयपुर, और ये पहला ऐसा टेम्पल है जिसके अंदर हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन डिजाइन्स आर्किटेक्चर यूज किया गया है, आर्किटेक्चर ऐसा प्रोमिनेंट यूज किया गया है, बिल्कुल मुखबार चढ़ता है उस दिन, मुखबार कहते हैं सूर्य उसे, यस। बिरला मंदिर बहुत सुंदर है और उसी के जस्ट पास में ही आपका गणेश जी का टेम्पल भी है ना, तो ये पास पास में ही है, कभी आओ जयपुर तो ढूंढना, घूम के जरूर आना इसे, ठीक है। गोविंद देव जी, दिस वॉज ऑल्सो बिल्ट बाय सवाई जय सिंह जी इन 1735, अडोरेबल गॉड ऑफ जयपुर, किंग गोविंद ऑफ जयपुर कंसिडर्ड देव जी एज इज रूलर एंड हिमसेल्फ एज इट्स दीवान, सो जयपुर का गोविंद देव जी टेम्पल भी बहुत प्रोमिनेंट टेम्पल है, बहुत प्रोमिनेंट टेम्पल है, हाँ नोट कर लो फटाक से। जगत शिरोमणि टेम्पल, दैट इज द कंस्ट्रक्शन वॉज डन बाय मानसिंह वाइफ कनकवटी, गॉट इट डन इन द मेमोरी ऑफ हर सन जगत सिंह जी, इट हैज अ स्टैचू ऑफ श्री कृष्ण एंड इट इज कॉल्ड मीरा मंदिर, ठीक है, मीरा मंदिर, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, राइट, हाँ जी। नहीं योगेंद्र जी, आर्किटेक्चर का रेफरेंस में जयपुर बहुत प्रोमिनेंट है, जेके लॉन हॉस्पिटल भी है पास में, बिल्कुल है, SMS हॉस्पिटल भी है आपका पास में, ये सब एक ही रोड पे है, JLN रोड पे ही है,
हाँ जी, सो आई होप अ लॉट ऑफ थिंग्स आर क्लियर, राइट? चलिए नेक्स्ट देखते हैं. जगत शिरोमणि हो गया आपका जो है, इसी के साथ में हमने देखा आपका गोविंद देवजी टेम्पल. गोविंद देवजी टेम्पल इज इन रेफरेंस टू द कृष्णा सर्किट ऑल्सो, राइट? या दीवान मानते थे जयपुर वाले गोविंद देव जी को. बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट. चलो नेक्स्ट देखते हैं दादू दयाल जी. दादू दयाल सेक्ट, दादू दयाल सेंट. जब हम सेंट्स एंड सेक्ट्स पढ़ते हैं राजस्थान के, तो दादू दयाल जी का रेफरेंस बहुत और सबसे पहले आता है. तो ही वॉज कंसिडर्ड एज द कबीर ऑफ राजस्थान. हिज समाधि इज लोकेटेड इन द नारायणा ऑफ जयपुर. This tomb is called Dadu Khol. Its satsang place is called Alakh Dariba. This is also very important. देखो लोक देवी लोक देवता, saints and sects, संत और संप्रदाय. जब हम पढ़ते हैं saints and sects, तो आपका दादू दयाल जी का रेफरेंस सबसे पहले आता है. तो फटाफट से नोट कर लो, इनके बारे में भी इंपॉर्टेंट है. राजस्थान के कबीर का रेफरेंस इनको दिया गया है. अगर हम देखें इनका जो टोम है वो कहां पर लोकेटेड है, नारायणा में है. उस टोम को दादू खोल कहा जाता है. वहां पे एक सत्संग प्लेस है जिसे क्या कहा जाता है, अलख दरीबा. एग्जैक्टली. देन आता है राजतरेश्वर टेम्पल और सिद्धेश्वर शिव टेम्पल. वैसे तो इसको सिद्धेश्वर कहा जाता है, सिद्धेश्वर महादेव टेम्पल. इट्स ओपन टू जनरल पब्लिक ओनली ऑन शिवरात्रि. दिस इज अ प्राइवेट टेम्पल ऑफ द किंग्स ऑफ जयपुर, मैन्युफैक्चर्ड और कंस्ट्रक्टेड बाय राम सिंह जी इन 1864. एक चीज आपको याद रखनी है, ये जो सिद्धेश्वर महादेव का टेम्पल है इसका बहुत ज्यादा प्रोमिनेंस है. मैं बता देती हूँ इसका, जो आपका मोती डूंगरी गणेश मंदिर है वहीं के पास में ऊपर उसके ये लोकेटेड है. ये सिर्फ एक ही दिन खुलता है पूरे साल में लोकल पब्लिक के लिए. ये सिर्फ साल में एक ही दिन खुलता है आपका, दैट्स ऑन द शिवरात्रि, महाशिवरात्रि पे. बस अपार्ट फ्रॉम दैट डे ये लोकल पब्लिक के लिए नहीं खुलता है. दिस इज द टेम्पल दैट बिलोंग टू द किंग्स ऑफ जयपुर. जो आपका राजघराना है जयपुर का, उनको बिलोंग करता है ये टेम्पल, ये पर्टिकुलर टेम्पल, राइट? दिस वॉज एस्टैब्लिश्ड बाय राम सिंह जी इन दी 1864, राइट? तो ये भी आपको ध्यान रखना है, राइट? या नो, आई हैव नेवर बीन हियर. चलो, गलता जी तीर्थ, गलता टेम्पल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है? हाँ बिल्कुल है, रोजगारेश्वर टेम्पल. वो आई गेस इट्स रोजगारेश्वर टेम्पल ओनली और सिद्धारेश्वर. चलो नेक्स्ट इज गलताजी तीर्थ, राइट? दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा एक चीज क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे यार, बहुत अच्छा, मंकी वैली. यहाँ पे बहुत सारे बंदर आपको देखने को मिलेंगे. ये पूरा रास्ता जो है गलताजी के जाने का, यहाँ पे सिर्फ मंकीज ही मंकीज आपको देखने को मिलते हैं. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. This is also known as मिनी काशी और छोटी काशी ऑफ राजस्थान. छोटी काशी और मिनी काशी कहा जाता है. Yes, गालव ऋषि जी ने यहाँ पे जो है अपना वो किया था, आराधना की थी. There is a sun temple on the hill over here, and this is also referred as the monkey valley on the mini galta. Monkey बहुत बहुत सारे मंदिर हैं यहाँ पे, ठीक है? रज्जब जी इज बैक. रज्जब जी का अगर हम बात करें, वो भी यहीं रहे थे, उनका भी रेफरेंस दादू दयाल जी से है. Whenever we will be covering the saints and sects, then I will be explaining you रज्जब जी, दादू दयाल जी, रायदास जी इन वेरी डिटेल, राइट? बट फॉर नाउ अगर हम देखें तो उन्होंने, अगर हम बात करें, ही वॉज नॉट मैरिड एंड ही स्पेंट हिज होल लाइफ ओवर ईयर इन द ग्रूम्स ऑफ गाइस, राइट? तो उन्होंने अपना टाइम पीरियड पूरा ऐसे स्पेंड किया. देन कम्स द इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट, दैट इज द जियोग्राफी ऑफ जयपुर. टेम्पल्स क्लियर हो गए, आर्ट एंड आर्किटेक्चर क्लियर हुआ, दो तीन फेयर्स एंड फेस्टिवल्स देखे थे वो क्लियर हुए. गणगौर हो गया, तीज माता हो गया, शिला देवी का मेला देख लिया, शीतला माता का मेला देख लिया, क्लियर हुए सब. गणेश जी का देख लिया, गणेश चतुर्थी पर हमने देख लिया. सिद्धेश्वर महादेव टेम्पल के बारे में हमने देख लिया, पूरा क्लियर हो गया. बिल्कुल रज्जब जी वॉज दादू दयाल फॉलोवर, एग्जैक्टली. गलता जी देख लिया बिल्कुल, और क्या बचा है? क्लियर है, इतना क्लियर हुआ. नाउ वेल विल बी शिफ्टिंग टुवर्ड्स दी ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट. तो ज्योग्राफी में अगर हम बात करते हैं जयपुर की ज्योग्राफी के कंसर्न में, तो सबसे पहले इसका लोकेशनल सेटिंग्स हम देख लेते हैं, दैट व्हाट इज द लोकेशनल सेटिंग्स. सो विद रिस्पेक्ट, जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, दिस इज अ फैक्ट दैट आई एम शेयरिंग विद यू ऑल, बट नॉट वेरी प्रोमिनेंट एंड नॉट आज इन द एग्जामिनेशन. सो नॉर्थ एंड ईस्ट लोकेशन आर गिवन ओवर हियर. इट इज सिचुएटेड इन द ड्राई लेक प्लेन विद ओल्ड फोर्ट्स ऑन टॉप ऑफ हिल्स ऑन थ्री साइड्स,
राइट, अरावली इसका बहुत बड़ा कॉन्फ्लुएंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है. इट इज अ वेल प्लान्ड सिटी, बाजार्स ऑन द बोथ साइड्स ऑफ ऑल स्ट्रेट रोड्स एंड द कंस्ट्रक्शन ऑफ देयर बिल्डिंग्स इज ऑल्सो ऑन द सेम शेप टाइप. गाइस, एक चीज जो जयपुर की बहुत प्रोमिनेंट है, सपोज ये आपका बड़ी चौपड़ है और ये आपका सांगानेरी ग्रेट है, ठीक है. यहाँ आपका जौहरी बाजार है, ठीक है. ये पूरा मार्केट जो है इसको जौहरी बाजार कहते हैं. तो बोथ द साइड यू हैव ज्वेलरी शॉप्स. इन ज्वेलरी शॉप्स के जस्ट पीछे वाली लेन इज द रेजिडेंशियल लेन. दिस इज द रेजिडेंशियल लेन. तो ये तो आपका कमर्शियल एस्पेक्ट हो गया, और ये जो गलियां हैं यहां आपके रेजिडेंशियल ब्लॉक्स है. एंड दिस इज इट एवरीथिंग, राइट. फिर आप दूसरा देख लो, ये होता है आपका न्यू गेट है, जिसको हम त्रिपोलिया भी कहते हैं. इस रास्ते को कहते हैं चौड़ा रास्ता. सेम वे आपकी रेजिडेंशियल शॉप्स हैं, आपकी कमर्शियल शॉप्स हैं, एंड ऑन द सेम वे यू हैव द कंस्ट्रक्शन ऑफ द रेजिडेंशियल होम्स इन द कॉलोनीज. बहुत ही ब्यूटीफुली क्राफ्टेड है जयपुर, बहुत ही ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्टेड और क्राफ्टेड है, और इसको हमें ध्यान रखना है. अभी ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट में आपने देखा दैट वेल प्लान्ड सिटी, शेप और साइज और कलर भी इनका सेम माना जाता है. टूरिस्ट प्लेसेस, वेरी वेरी प्रोमिनेंट टूरिस्ट प्लेसेस. सबसे पहले तो गोल्डन ट्राइंगल का पार्ट है तो इम्पोर्टेंट हो गया. कृष्णा सर्किट का रेफरेंस दे दिया है स्पेसिफिक टारगेट करते हुए जयपुर के टेम्पल्स को, इसलिए इम्पोर्टेंट हो गया है. अगर हम बात करें प्रसाद स्कीम के अंदर, जयपुर के काफ़ी सारे टेम्पल्स आपके पिलग्रिमेज इंक्लूड किए गए हैं. यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया है, ये इम्पॉर्टेंट हो गया. इसी के साथ साथ में हम देखते हैं यहाँ से एक्सपोर्ट्स भी आपके काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं. गाइस, सांगानेरी हैंड ब्लॉक प्रिंट जिसे हम कहते हैं, ये वाला जो प्रिंट द कुर्ता दैट आई एम वेयरिंग, ये आपका एक्सपोर्ट्स का एक बहुत प्रोमिनेंट पोर्शन शेयर करता है विद रिस्पेक्ट टू दी राजस्थान, राइट. हाँ, इसीलिए इसको बीकानेर स्पेशल हम मतलब बहुत प्रोमिनेंट और प्लान्ड सिटी कहते हैं, राइट. एग्जैक्टली हर्षिता, थर्ड लार्जेस्ट स्टेडियम ऑफ वर्ल्ड, राइट. यस, ओके. चलो तो देखते हैं. सबसे पहले आता है नाहरगढ़, नाहरगढ़ फोर्ट, जो बारिश होते ही एक बहुत ही सुंदर टूरिस्ट स्पॉट बन जाता है. जयपुर में बारिश हुई नहीं, दैट ऑल द रेजिडेंट्स ऑफ जयपुर जस्ट गो टू नाहरगढ़. दैट इज द मोस्ट स्पेसिफिक, और इफ वी टॉक अबाउट आपका, अगर हम बात करें, बहुत ही ब्यूटिफुल आपका नेचर से कॉम्प्रीहेंडेड, और आपका बहुत ही ब्यूटीफुल आपका प्लान जो है नाहरगढ़ से दिखता है, पूरा सिटी व्यू आपको दिखता है. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. नाहरगढ़ इंपॉर्टेंट है. अब इसका रेफरेंस देखते हैं क्यों इंपॉर्टेंट है. सुदर्शनगढ़, दैट वॉज द ओरिजिनल नेम ऑफ नाहरगढ़. सुदर्शनगढ़ वॉज द ओरिजिनल नेम विद रिस्पेक्ट टू द नाहरगढ़, राइट. देन मिठड़ी फोर्ट, क्राउन ऑफ जयपुर, बिल्कुल इसे कहते हैं जयपुर का ताज, राइट. जयपुर ध्वजागढ़, एक्सेट्रा वर दी निक नेम्स. ध्वजागढ़, अभी भी एक चीज बताती हूँ, देयर इज वन प्रोमिनेंट कल्चर दैट इज एसोसिएटेड विद राजस्थान जयपुर, राइट. जयपुर में अगर यहाँ के जो हिजाइनस हैं, इफ ही इज इन जयपुर देन देयर विल बी अ डिफरेंट कलर फ्लैग ऑन द टॉप हिल ऑफ जयपुर, दैट इज कंसिडर्ड टू बी नियर नाहरगढ़ ओनली, राइट. नाहरगढ़ के पास में एक जो आपका बॉर्डर लाइन होती है, आपकी जो वॉल बनाई जाती है प्रोटेक्शन वॉल, उसके टॉप पे आज भी अगर हिजाइनस ऑफ जयपुर इज इन जयपुर तो वो फ्लैग आपका अलग कलर का होगा, एंड इफ ही इज नॉट इन जयपुर द फ्लैग विल बी डाउन. तो ये कॉन्सेप्ट आज भी कल्चर्स फॉलो किए जा रहे हैं. दिस लाइक दिस हैज बीन ऑब्जर्व बाय मी. इफ द हिजाइनस रिसाइड्स इन द स्पेसिफिक रीजन, अभी अगर वो जयपुर में है, द हिजाइनस ऑफ राजस्थान जयपुर, इफ यू टॉक अबाउट पद्मनाभ सिंह जी, इफ ही इज इन जयपुर तो क्या कहते हैं, वो झंडा वहां पे फहरा रहा होता है. That's in movement. If he is not in Jaipur, then the flag will be not taking place. ठीक है, तो वो बहुत अच्छा reference आपका देखा जाता है. ये मतलब ये कुछ cultures हैं जो हम देख सकते हैं कि royal cultures आज भी follow किए जा रहे हैं. आज भी ये माना जाता है होलिका दहन जब होता है particularly, yes. अगर हम particularly होलिका दहन की बात करते हैं तो पूरी wall city,
आपके जो सिटी पैलेस में होलिका दहन होता है वहां से आपका दहन लेकर और फिर पूरे जो आपके वॉल सिटी में होलिका सेलिब्रेशन होता है उससे होता है. तो वो सब आते हैं, दे जस्ट टेक दी झल, वो लेकर जाते हैं झल वहां से और फिर उसी से आपके पूरे जयपुर की होली जो है वो सेलिब्रेट होती है. बहुत प्रोमिनेंट कल्चर्स हैं तो कल्चर्स में अभी भी बहुत रिच है जयपुर. ठीक है, सो कमिंग टू द पॉइंट, इट वॉज बिल्ट बाय अगेन जयसिंह जी इन 734 AD टू एस्केप फ्रॉम द मराठास, राइट. सवाई राम सिंह जी गेव इट इट्स प्रेजेंट फॉर्म इन 1868. नाहर अगर हम बात करें सॉल्ट मैन, नाहर नमक नामक की अगर हम बात करें, नामक मैन वॉज सैक्रिफाइज इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस फोर्ट. तो उन्हीं के नाम पे आपके नाहरगढ़ फोर्ट का नाम दिया गया. नाहर सिंह यूज टू डिस्ट्रॉय द डेज वर्क एट नाइट. आपका जो दिन का काम होता था वो नाहर सिंह जी जो है, मतलब ये माना गया है कि नाहर सिंह जी हु सैक्रिफाइज हिज लाइफ इन कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस पर्टिकुलर फोर्ट, दिस नाहरगढ़ फोर्ट वॉज नेम्ड आफ्टर हिम. देन द फोर्ट वॉज नेम्ड नाहरगढ़ आफ्टर हिम. इन दिस फोर्ट माधो सिंह जी गॉट 9 सिमिलर पैलेसेस, 9 महल जो है इसके अंदर कंस्ट्रक्टेड है, बिल्ट इन विक्टोरियन स्टाइल फॉर 9 पासवान्स. तो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट नाहरगढ़ का रेफरेंस आपके नाहर सिंह जी और 9 आपके पैलेसेस से दिया गया है. दिस फोर्ट हैज 9 डिफरेंट पैलेसेस और महल, राइट. चलिए कमिंग टू द पॉइंट, नेक्स्ट वी हैव द जयगढ़. नेक्स्ट वी हैव इज द जयगढ़ फोर्ट और विक्टोरियन स्टाइल के हैं ये भी हम याद रखेंगे. जयगढ़ फोर्ट इट्स आर्किटेक्ट वॉज विद्याधर जी हु वॉज ऑल्सो द आर्किटेक्ट ऑफ जयपुर सिटी. जयपुर इज ऑल्सो नोन एज चिल्का टीला एंड द संकट मोचक दुर्ग. दुर्ग का रेफरेंस यहां पे है फोर्ट जिसे हम कहते हैं. द नेम ऑफ दिस फोर्ट इज आफ्टर द नेम ऑफ मिर्जा राजा जय सिंह जी. जयगढ़ वॉज बिल्ट बाय मिर्जा राजा जय सिंह जी ऑन अ हिल कॉल्ड चील का टीला. चील का टीला, वहां पे खूब सारे चील देखने को मिलते थे हमें, ठीक है. यस, अगर हम देखें ड्यूरिंग द टाइम ऑफ राजा मान सिंह जी दिस फोर्ट वॉज कॉल्ड चील का टीला. तो चील का टीला बहुत बहुत इंपॉर्टेंट. एग्जैक्टली लेट्स लर्न लॉजिकली विद पन बिकॉज इट्स डिफिकल्ट टू फाइंड द रिस्पेक्टिव कंटेंट इन द इंग्लिश, ठीक है. यस, चील का टीला. हाँ जी, ओके मैम, लेसन नहीं पढ़ना है. ओके रचना जी, गुड. तो रचना जी, जयगढ़ की बात हो रही है. मिर्जा राजा जय सिंह जी के टाइम पे इसका कंस्ट्रक्शन देखा गया था. जो जयगढ़ है वहाँ पे खूब सारी आपको क्या देखने को मिलती थी, चील देखने को मिलती थी. वो हंटिंग स्पॉट हुआ करता था चीलों का, उसी के ऊपर जयगढ़ फोर्ट का कंस्ट्रक्शन कराया गया. जयगढ़ फोर्ट पे आपका रेफरेंस दिया गया है जयबाण तोप का. जयबाण तोप इज रेफर्ड ओवर हियर विद दिस रेफरेंस टू द जयगढ़ फोर्ट. जयबाण तोप जब एक बार शॉट हुई थी, ठीक है, तो अगर हम देखें उसका रेफरेंस आपको चाकसू में देखने को मिलता है. वो तोप का किला जो है गोला के चाकसू में गिरा और वहां पे आज भी एक पॉन्ड का कंस्ट्रक्शन देखने को मिला है, ठीक है. हाँ जी, ओके ग्रेट. नेक्स्ट वी हैव राजस्थान ओनली कैनन फैक्ट्री विच वॉज स्टैब्लिश बाय मिर्जा राजा जय सिंह जी, दैट इज ऑल्सो इन ओवर हियर. सवाई जय सिंह जी मेड जयबाण और द रणबंका कैनन विच वॉज द लार्जेस्ट कैनन इन एशिया ऑफ टूडे टू, राइट. नेक्स्ट वी हैव इज द चोमू फोर्ट. चोमू फोर्ट इज विद रेफरेंस टू राजस्थान ओनली. राजस्थान के जयपुर से ही आपके चोमू फोर्ट का भी रेफरेंस आपको देखने को मिलता है. देन वी कैन हैव इन 1595 एंड 97 इट वॉज कंस्ट्रक्टेड, राइट. इफ यू मूव अहेड, ठाकुर करण सिंह जी इज एसोसिएटेड विद द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस चोमू फोर्ट एंड देन देयर इज अ टेम्पल ऑफ सामोद हनुमान जी. सामोद वाले हनुमान जी इसे कहा जाता है, ठीक है. सामोद वाले हनुमान जी से कहा जाता है. वन लेग स्टैचू, मतलब एक पैर पर खड़े हुए का, मतलब उनका स्टैचू जो है दैट इज ऑल्सो सीन ऑन दिस फील्ड एंड इट इज अ वेरी प्रोमिनेंट टूरिस्ट प्लेस टू. इसका एक प्रोमिनेंट टूरिस्ट प्लेस भी ये रेफर किया गया है, राइट. चलिए नेक्स्ट लेट्स हैव अ लुक. मोरिजा फोर्ट इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद जयपुर. गोविंदगढ़ जयपुर में है, दैट इज नियर लाइक चोमू से थोड़ा सा पहले ही हम इसको रेफर करेंगे गोविंदगढ़ फोर्ट को. दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देखो वीर हनुमान, संकट मोचन हनुमान, सामोद हवेली, काले हनुमान जी, बहुत सारे जयपुर में हनुमान टेम्पल्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है. तो इन हनुमान टेम्पल्स के बारे में तो हम रेफरेंस देते हैं, बट ये सामोद हवेली, जैसे सामोद हनुमान जी टेम्पल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट वी हैव इज द काले हनुमान जी टेम्पल, दैट इज इंपॉर्टेंट. खोले के हनुमान जी टेम्पल इज वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट वी हैव दिस संकट मोचन हनुमान जी, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बिल्कुल बहुत सारे हैं
चांदपोल हनुमान जी का टेम्पल आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे हैं आपके, ठीक है, एक आपके जल महल के उधर भी आपके हनुमान जी का टेम्पल है, वो इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे टेम्पल्स हैं हनुमान जी के जो इंपॉर्टेंट हैं, तो उनका भी रेफरेंस देखेंगे जो जो इंपॉर्टेंट है। जंतर मंतर, अच्छा एक पॉइंट पूछती हूँ, पांच ऑब्जर्वेटरीज फटाफट से बताओ। हथनी कुंड पेशल, ये आपका आमेर जब अपन मतलब जाते हैं नारगढ़ फोर्ट जब अपन जाते हैं तो एक बीच में से रास्ता कटता है, ठीक है, चारण मंदिर, चरण मंदिर के आसपास में आपका एक रास्ता कटता है जहाँ पे आपका रेफरेंस हथनी कुंड का दिया जाता है, नीचे रास्ता कटता है वहाँ पे हथनी कुंड आता है, विच इज़ अ प्रोमिनेंट ट्रैकिंग साइट नाउअडेज, राइट, या रोप वे इन सामोद, वेरी नाइस विकास जी, नाइस रेफरेंस, ओके, यस। So I was asking about this particular place, Jantar Mantar. It is amongst the five observatories. Can you name the five observatories? अगर हम बात करें आपकी largest five observatories कौन कौन सी हैं? बताएंगे आप मुझे comment section के अंदर फटाफट से। Jantar Mantar, हवा महल, हवा महल अलग है, Jantar Mantar थोड़ा पीछे की तरफ आ जाता है सिटी पैलेस के सामने। मानसागर इज द जल महल। क्वेश्चंस मत पुट अप करो, इसका पॉइंट बताओ। Jantar Mantar पांच ऑब्जर्वेटरीज कौन कौन सी है? ओके, उज्जैन करेक्ट है, दिल्ली करेक्ट है, जयपुर करेक्ट है, अदर टू, उदयपुर का नहीं है क्या? उदयपुर नहीं है क्या? इज उदयपुर नॉट अमंग द प्रोमिनेंट ऑब्जर्वेटरीज विद रेफरेंस टू द सन? होमवर्क है, पांच ऑब्जर्वेटरीज के नाम ढूंढ कर लेकर आना और कल की क्लास स्टार्ट होते ही बता देना, ठीक है? चलो, बनारस है उदयपुर भी, तो फिर उदयपुर का नाम तो लिया ही नहीं, उदयपुर का नाम तो लिया ही नहीं। बनारस, ठीक है, उज्जैन हो गया, बनारस हो गया, जयपुर हो गया, दिल्ली हो गया, सोच लो सोच लो। देन वी हैव दिस माधव राजपुर फोर्ट, दिस वॉज बिल्ट बाय माधव राजा, इफ यू टॉक महाराजा सवाई माधव सिंह जी, आफ्टर द विक्ट्री ओवर मराठास। तो हमने पहले भी इनका रेफरेंस देखा है और अभी भी हम इनका रेफरेंस देख रहे हैं, न्यू दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, मथुरा, वाराणसी, ठीक है, उदयपुर नहीं है, तो फिर कैलाशी उदयपुर का नाम क्यों आता है? उदयपुर का नाम क्यों आता है ये बताओ। मान लिया उदयपुर नहीं है, देन व्हाई इज दिस उदयपुर रेफर्ड? जब भी हम आपके ऑब्जर्वेटरीज की बात करते हैं तो उदयपुर क्यों आता है? करेक्ट है, ये जितने भी लोग आंसर दे रहे हैं कि मैम उज्जैन में है, बनारस में है, दिल्ली में है, जयपुर में है, मथुरा में है, बिल्कुल करेक्ट है, मथुरा, दिल्ली, उज्जैन, जयपुर और बनारस, एब्सोल्युटली ट्रू, फाइव ऑब्जर्वेटरीज, एब्सोल्यूट करेक्ट। उदयपुर वाली क्यों इंपॉर्टेंट है ये बताओ, अभी क्योंकि करंट में रही थी इसलिए पूछ रही हूं, और इसके ऊपर शायद आरएएस के अंदर ही क्वेश्चन आया हुआ है। सन ऑब्जर्वेटरी, यस, नाउ रोपवे हैज आल्सो बीन डेवलप्ड उदयपुर बाय इसरो, आर वी टॉकिंग अबाउट द सन ऑब्जर्वेटरी ओवर हियर, सोलर ऑब्जर्वेटरी, किसकी बात हो रही है उदयपुर की, ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया। इसरो क्या? एक तो इट्स आई एस आर ओ, नॉट आई आर एस ओ, इट्स आई एस आर ओ, फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू कीप इन माइंड। उदयपुर में सिटी पैलेस है, सिटी पैलेस तो हर जगह है अजय जी, सिटी पैलेस तो हर जगह है। सोलर ऑब्जर्वेटरी और सन ऑब्जर्वेटरी डिक्लेयर्ड बाय उदयपुर, डिक्लेयर्ड बाय इसरो, इज लोकेटेड इन उदयपुर, ठीक है, तो वो रेफरेंस आप थोड़ा सा याद रखेंगे, बिल्कुल सोलर टेलीस्कोपिक व्यूज हमें वहां से पता चलते हैं, दैट्स अ प्रोमिनेंट बट नॉट अमंग्स दी फाइव ऑब्जर्वेटरीज, ठीक है। फाइव ऑब्जर्वेटरीज में हम मथुरा, उज्जैन, बनारस, दिल्ली और जयपुर का नाम करते हैं, ठीक है, यस। नेक्स्ट इफ वी मूव अहेड, गटोर की छतरीज भी आपकी रेफर की गई है, जहां पे आपके जितने भी आपके राजा महाराजा हैं उनका छतरी आपको यहाँ देखने को मिलती है। रामबाग पैलेस इंपॉर्टेंट है, जल महल जिसे हम मानसागर कहते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हवा महल का बात हम करते हैं, दिस इज इंपॉर्टेंट, सवाई प्रताप सिंह जी ने बिल्ड करा था, ये भी आपके टूरिस्ट साइट का कंसिडरेशन में आती है। चंद्र महल सिटी पैलेस, ये भी इंपॉर्टेंट है, चंद्र महल सिटी पैलेस 7-story बिल्डिंग है, विद्याधर जी ही इसके आर्किटेक्ट थे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी एक बार हम टूरिस्ट साइट देख लेते हैं, आफ्टर टूरिस्ट साइट्स बाकी का जो कंस्ट्रक्शन है वो अपन डिस्कशन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, दिस इज द लास्ट। दीवाने आम, दीवाने आम कहां पर है आपका? दीवाने आम अगर हम देखें तो आपके जय सिंह जी का ही कंस्ट्रक्शन है, जहां पर वो आते थे जनरल पब्लिक से मीटिंग करने के लिए, गेटौर की छतरी, आई नो गेटौर की छतरी, बिल्कुल सही है, हां जी।
आमेर महल का दीवाने आम, या अगर हम बात करें दीवाने आम मिर्जा जिनकी जयसिंह जी द्वारा कंस्ट्रक्टेड था, जहां पे दीवाने आम में आम लोगों से जो चर्चा होती थी उनका रेफरेंस दिया गया कि वो प्लेस थी जो आमेर महल में है। इट वॉज बिल्ट बाय मिर्जा राजा जयसिंह जी टू मीट दीवाने खास स्पेशल पीपल एंड दीवाने आम द लोकल पब्लिक। नेक्स्ट थी अल्बर्ट हॉल। जब अल्बर्ट, प्रिंस अल्बर्ट जयपुर आ रहे थे तो उनके वेलकम के लिए इसका कंस्ट्रक्शन कराया जा रहा था, राइट? उनके कंस्ट्रक्शन, उनके वेलकम के लिए इसका कंस्ट्रक्शन कराया जा रहा था, एंड दैट वाज वेरी प्रोमिनेंट, क्योंकि इसी टाइम पे, इसी स्पेसिफिक टाइम पे पूरे जयपुर को पिंक भी कलर किया था, गेरुआ कलर, दैट इज प्रोमिनेंट। सो दैट वॉज ऑल विद रिस्पेक्ट टू द टूरिस्ट और टूरिज्म प्लेसेस एसोसिएटेड विद द जयपुर। आई होप दे आर वेरी क्लियर टू यू। अभी अगर हम बात करते हैं, नाउ दे आर लेफ्ट, देर आर मेनी प्लेसेस लेफ्ट, देर आर मेनी रेफरेंसेज लेफ्ट विद रिस्पेक्ट टू जयपुर। अभी अगर हम बात करते हैं, अब मंडे को आपकी क्लास होगी, ठीक है? मंडे को आपकी क्लास होगी, जयपुर की लास्ट क्लास करेंगे। उस दिन आपका क्या क्या देखने को मिलेगा आपको जयपुर के एसोसिएशन में, आपका मिनरल्स एंड मिनरल्स एंड एग्रीकल्चर, आपका रिवर्स एंड लेक्स, देन इकोनॉमिक्स में इंडस्ट्री एंड ट्रेड, देन सेंसस, देन पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव, आपकी कितनी तहसील, ग्राम सभा, आपके विधानसभा क्षेत्र यहाँ से एसोसिएटेड है, देन द फैक्ट्स इन द करंट अफेयर्स। सो ऑलमोस्ट 7 पॉइंट्स आर लेफ्ट। तो अभी नेक्स्ट क्लास में हम इसका रिविजन नहीं करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम सीधे आपके जो है ज्योग्राफी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है? यस, हाँ बिल्कुल, स्टीव जैकब का रेफरेंस मैंने दे रखा है ऑलरेडी पीछे वाले स्लाइड पे, तो आप इसे देख सकते हैं। दीवाने आम है आमेर में, आमेर महल में, हाँ जी, हाँ, सूर्य नॉर्थ एंड साउथ में डिवाइड कर दिया है जयपुर को, ठीक है? इसके लिए मैंने फर्स्ट क्लास में ही बता दिया था। सो गाइस, ओके, ठीक है हर्षिताल, कीप दैट इन माइंड एंड विद द रेफरेंस टू द नेक्स्ट क्लासेस वी विल गो, वी आर गोइंग टू कवर दैट अप, राइट? या, सो वन थिंग दैट आई नीड टू टेल यू गाइस दैट ऑन मंडे नाउ वी विल बी हैविंग आवर क्लास। मंडे को आपका क्लास होगा, यही वाला क्लास होगा, एक तो 11:30 से 12:30 तक, जिसके अंदर हम जयपुर को डिस्कस करेंगे। कल और परसों कोई क्लासेस नहीं है मेरी, तो प्लीज कीप दैट इन माइंड, कल कोई क्लास नहीं है, हाँ पक्का पक्का सूर्या, डन डन डन, सॉरी, यस, एंड देन अराउंड 1 वी विल बी हैविंग, ये टाइम मैं आपको कंफर्म नहीं है, बता दूंगी, हो सकता है 10 बजे हो जाए, हो सकता है 1 बजे हो। दिस विल बी योर हिस्ट्री सेशन ऑफ राजस्थान हिस्ट्री ऑन द एप्लीकेशन एंड लाइव टेलीकास्ट ऑन द यूट्यूब टू, ठीक है? चलो, so thank you so much guys for joining in, keep sharing, keep learning, have a nice weekend for this like this time, and please enjoy this. Along with the enjoyment, do consider the important aspects that we have discussed of these religion places or these tourist places associated with the districts of Rajasthan. So we'll be continuing with our districts at a glance on Monday, that is 11th of April. Till the time, thank you so much, have a nice day, bye bye, take care.